गुदगुदी हो रही है। फाइनली तो चीख आ गई। सिर्फ गुदगुदी होती, चीख नहीं आती। पता नहीं चैलेंज होगा या नहीं होगा। हेलो नहीं करोगे आज आप? हेलो हेलो गाइस, देखो मेरे साथ साथ में रह के मेरा गुल्लू भी हेलो करना। ठीक है। अब देखो है फैल जाएंगे सारे। मैं खिला रही जब तो खाएगी नहीं। एक मिनट रुक। हाँ तो अभी स्टार्ट करते हैं दोबारा से वीडियो। बीच में स्किप हो गया था इसलिए क्योंकि गुल्ला हमारा उकदम कर रहा था। तो ये देखिए, ये आज हमारे पंडित जी बन रहे हैं कुर्ता पहन के। एक मिनट, कैमरा ब्लर सा हो रहा है। अब क्लीन हो गया क्योंकि खेलती रहती है, इससे कार्टून देखती रहती है। जब जाके मैं थोड़ा सा काम करती कुछ खाती तो कार्टून। अब भी देखो इसको ये पोहा खिला रही हूँ मैं। तो इसमें भी सुबह खा ली थी वैसे मैंने, इसके लिए थोड़े से और रख के मैंने कहा खा लेगी, बीच में भूख लगेगी तो, और थोड़ा बहुत खाना भी खा लेगी। अब नहीं निकलता है। अब देखो इसको तोड़ने के लिए बोल रही है। मसाज रोलर है, इसको तोड़ने के लिए बोल रही है। पता ये भी कोई जिद्द है इसकी फालतू की। देखो पंडित जी हाय। ओ पंडित जी हेलो करो, हेलो हाय हाय। अच्छा बताइए, बड़ा आपके ब्लॉगर बन सकता है क्या? 1 साल और 4थे महीने में चल रहा है ये बच्चा, ये कन्हैया। और अभी से इसकी एक्टिविटी देखो, हाय करा दे, हेलो कर दी है। ओ तो क्या ही बड़ा होगी ब्लॉगर बनेगा। चलो देखते हैं क्या बनेगा। ये इसकी इंटरेस्ट के ऊपर होता है। खैर छोड़ो वो सारी बातें, हम अपने काम की बात करते हैं, हमारी वीडियो की बात तो करते हैं। क्या निकल जाता जल्दी जल्दी मुझे पता नहीं चलता। और आज जल्दी सुबह नहाई थी तो उसके बाद में मतलब मैं नाइटी पहन वही आ गई गाउन पहन के ही। और अभी साड़ी भी नहीं की मैंने। और आज चलो मैं टॉपिक बता देती हूँ क्या टॉपिक पे आज का हमारा वीडियो रहेगा। तो मैं यार आज मैं सोच रही हूँ कि क्यों ना स्नीचिंग चैलेंज किया जाए। स्नीचिंग चैलेंज बहुत मज़ा आएगा, सच्ची में बहुत मज़ा आता है इसमें, जानबूझ के सीखना। हालांकि एक तो जो होता है ऑटोमेटिक यानी अपने आप ही नेचुरली जो छींक आती है वो आती है। एक जानबूझ के जो छींक लेके आओ उसमें अलग ही मज़ा होता है। एक तो गुदगुदी नाक में, ऊपर से फिर एंजॉय, थोड़ा सा फन हो जाता है। और मैं सोच रही थी चलो आज करते हैं स्नीजिंग चैलेंज, ट्राई करते हैं स्नीज होता है नहीं होता। अब क्या है बाबू, नहीं खोलता टूट जाएगा। पोहा तो खाती नहीं है। हाँ मेरी बेटी है, हाँ मेरी बहू है, जैसे अंकुश अक्षना बोलता है। हाँ ये देखो पीछे इस खिलौने ऐसे पड़े। ये लो ये वाले, इनसे खेलो आप। ये खुले पड़े हैं, इनसे खेलो चलो। ये भौं से खेल लो। ये देखो भौं से इसमें डराती है। बाबू देख, बाबू खड़ा हो, भौं करूँ तू, भौं करती भौं। देखो ये डॉगी किस करता है, भौं। देखो ये देखो ये ना, अरे जय हो करने के लिए नहीं बोल रही मैं भौं करने के लिए बोल रही। ये डॉगी किस करता है, भौं भौं। देखो ये देखो इसको, भौं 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 भौं। उसके मुंह को खा गई, भौं के मुंह को ही खा गई ये तो। भाई बहुत ज़्यादा, वो भी बहुत ज़्यादा शैतान बच्चा ये बच्चा। तो इधर देखो ये है इसका पोहा रखा है, इसमें थोड़ी सी खीर थी। खीर मीठा इसको बहुत कम पसंद है। ये देखो नीचे कैसे लटक रही है भौं के लिए। इसका भौं ये पड़ा नीचे, इसका डॉगी। देखो अब इसको गिरने का डर थोड़ी है कि मैं लटक रही हूँ। देखो कितना नीचे तो लटक गई, गिरने का डर नहीं है इसको। इस बंदर को खड़ा हो। पीछे का कैमरा भी साफ करना पड़ेगा। देखो कैसे लटक रही है। ये बेडशीट मैंने संभाल दी थी लेकिन फिर से जो है हो गई खराब मतलब वैसे जो कचरा था वो तो हट गया। और इधर कपड़े देखो धूप की वजह से ना कमरे में सुखाने पड़ते हैं। मेरे को सबको समेट के घड़ी बना के रखूँगी क्योंकि सूख तो गए हैं। अब क्या है, चलो थोड़ी देर बाद बात करते हैं।
तो चलो यहाँ पे हम स्नीजिंग चैलेंज करते हैं स्टार्ट। और इसके लिए मैंने पता क्या किया है, ये मेरा स्नीजिंग में तो खैर फर्स्ट वीडियो ही है, और मैं पता है कैसे करूँगी। ये बनाई मैंने यहाँ पे रुई की बाती, इस बत्ती से मैं छींक लेके आऊँगी, सेल्फ स्नीज करने की कोशिश करूँगी। तो देखते चलो स्टार्ट करते हैं, कैसा होता है, फ़नी होता है या फिर थोड़ा जोक्स टाइप होता है, तो देखते हैं चलो। तो चलो लेट्स गेट स्टार्ट, फर्स्ट टाइम ट्राई करते हैं। गुदगुदी हो रही है। ठीक तो आई नहीं, बट गुदगुदी जरूर हो गई। गुदगुदी होती है यार। चल फिर से इधर लेफ्ट में ट्राई करते हैं। सिर्फ गुदगुदी होती है, ठीक नहीं आती। पता नहीं चैलेंज होगा या नहीं होगा। बच गए। आ गया, आ गई, ठीक आ गई, एक आ गई। अब अपोजिट साइड से स्टार्ट करेंगे। अब इधर का हिस्सा ना जो थोड़ा सा मोटा है, तो इससे थोड़ा इजीली हो रहा है। मतलब इतना मोटा भी नहीं है जितना आप सोच रहे हो, बट थोड़ा सा जो उधर से था ना उससे हल्का सा मोटा है, जो कि स्टिच करने में हेल्पफुल है। चलो इधर साइड सेकंड साइड से स्टार्ट करते हैं। एक मिनट, आप लोग सोचोगे नौटंकी कर, मैं नौटंकी नहीं, सीरियसली नहीं आ रही ठीक। फाइनली तो चीख आ गई। फाइनली दो चीख आ गई गाइस। मेरा चैलेंज हुआ पूरा। आँखों में आंसू आ गए, बस गिरे नहीं है, मान लो टपके नहीं है। और अब नाक मोड़ी गुदगुदी। पता नहीं कितनी देर होगी। दोनों नाक के अंदर गुदगुदी हो रही है। थोड़ा सा फनी भी था, थोड़ा मज़ा भी आया, और गुदगुदी भी हुई और छींक भी आ गई। ट्राई किया, कोशिश किया, तो कहते ना कोशिश करने वाले की हार नहीं होती। तो मैंने ट्राई किया। मेरा मूड था चैलेंज वीडियो बनाने का, क्योंकि काम फ्री हो गया था। फिर मेरी क्या बाबू भी जो अभी सो गई थी, तो मैंने सोचा चलो सेल्फ चैलेंज वीडियो बना लेते हैं आज। क्योंकि मायके में बनाए थे मैंने 2-3 आपने देखे थे, और यहाँ ससुराल में आके तो मेरा फर्स्ट चैलेंज वीडियो है। तो देखते हैं इस पर आप लोग कैसा रेस्पॉन्स देते हैं। अच्छा दोगे तो मैं दूसरा चैलेंज वीडियो ज़रूर जो है शेयर करूँगी। बट आप पहले वाले इस वाले पे अच्छा रेस्पॉन्स देना गाइस प्लीज़, बिकॉज आप समझ सकते हो। और बाबू सो रही है मेरी। अब जब बस खाना खाना है, और मौसम कपड़े उपड़े धो दिए, मौसम फिर से हो गया छाया धूप ऐसा हो रहा है। तो ऐसा मौसम होता है ना, तो मेरे को परसों पहले दिन का दिन याद आ जाता है, जिसने मेरी सारी मेहनत में पानी फिर गया था। धुलाई कपड़ों को मुझे दूसरे दिन दोबारा से धोना पड़ा। आपको मैंने बताया था जो। तो देखो क्या बरसता है, ये तो भाई इंद्र राजा है, बरस हमारा इंद्र राजा। तो इंद्र देवता है, देखो भगवान की क्या मर्जी, बरसते हैं या गरजते हैं या फिर ऐसी धूप छाया चलती है। और इधर आप लोगों भी आप नाक में खुजली हो रही, थोड़ी सी दिक्कत हो जाती है बोलने में। और आप लोगों को भी देखते हैं कि आप लोग गरजते हो बरसते हो, कैसा रेस्पॉन्स देते हो मेरे वीडियो पे। तो अच्छा लगता है तो लाइक करना, चैनल पर नए तो फिर चैनल को सब्सक्राइब करना गाइस, और चैलेंज वीडियो बनाने के लिए कमेंट करना।
और कोई चैलेंज वीडियो चाहते हो आप जिसमें आप इंटरेस्टेड हो और मैं कर सकूँ वो चैलेंज वीडियो,